मिस्टर बिकू, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए मिस्टर बिकू, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर बिकू, कहाँ पे हो आप? आपसे किन्हीं को बहुत ही जरूरी बात करना है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए मिस्टर बिकू। हेलो मिस्टर बिकू, कोई आपको दिल से याद किए हैं, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकालिए और जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। बिकू जी, आपसे बात करने के लिए कोई बहुत ही देर से वेट कर रहे हैं, प्लीज आप अपना थोड़ा सा समय निकाल कर जल्द से जल्द कॉल रिसीव कर लीजिए, क्योंकि आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है।